जल्दी वाली भूख के लिए आज बना लेते हैं शेज़वान फ्राइड राइस, जो खाने में इतने मज़ेदार होते हैं, बनाना बिल्कुल आसान होता है। तो चलिए इसको बना लेते हैं। तो एक पैन में तेल गरम करके चिकन के छोटे छोटे पीसेस ले लिए, तो उसमें नमक और काली मिर्चें डाल के थोड़ी देर पका लिया था। थोड़ी देर पकाने के बाद एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें 2 बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई प्याज। थोड़ी देर इनको भी पका लेंगे। अब इसमें वेजिटेबल डाल देंगे, जैसे कि गाजर, बीन, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ी देर इनको भी हम पका लेंगे। और थोड़ी देर पकाने के बाद चिकन जो हमने पकाया था वो इसमें डाल देंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए चावल, और चावल डालने के बाद इसमें ऐड कर देंगे चिंग्स का शेज़वान फ्राइड राइस मसाला। ये मसाला डालने के बाद हमें कोई भी मसाला और डालने की ज़रूरत नहीं है। सारे मसालों को चावल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे स्प्रिंग अनियन का ग्रीन वाला पार्ट्स। अच्छे से मिक्स करके तैयार है हमारा बढ़िया सा शेज़वान फ्राइड राइस।